छत्रपती संभाजी महाराजांच्या जीवनावरची शंभू गाथा ती आपल्या समोर त्याचा थोडासा भाग सादर करण्याचा प्रयत्न करते. मला जास्त बोलायची सवय नाहीये, चुकलं तर समजून घ्या की अपेक्षा. पुरंदर की पत्थरों में हर हर की गूंज थी, अग्नि समवर से मेघा भव्य हर बूंद थी. सैमा के पेट माँ भवानी का सूत्र था, चंचल प्रचंड मानो मन का और रुद्र का. बिजली कड़की मेघ बर से मराठों के नेत्र तर से देखने शिव शंकर का रौद्र रूप नेत्र भर की. हिंदवी के गर्भ में एक चिंगारी सुलग चुकी, किले के एक दालन से किलकारी गूंज उठी. शेरन की कोख से एक बालक ने जन्म लिया, शिवजी ने खुद का अंश वसुधा को भेंट दिया. हर घर में उत्सव, हर पत्थरों में उत्सव, हर पर्वत पर उत्सव, सर्वत्र उत्सव. सबसे पहले साया उस पे आदि शक्ति का पड़ा, सामने एक तेजस्वी शक्तिपीठ था खड़ा. जैसे खड़ी माँ काली पैरों में संसार लिए, खड़ी खुदा जगदम्बा जिजाऊ का अवतार लिए. फतवा कब का पहुंच चुका, शिवाजी राजे तक था. पुत्र रत्न देखे बिना बाप कैसे रह सकता. ऐसा कोई शास्त्र नहीं जो बाप का दिल समझ सके, ऐसा कोई शास्त्र नहीं जो बाप का दिल समझ सके, ऐसा कोई शास्त्र नहीं जो. बारिश बन निकले राजे हिंदू वृक्ष के पर्ण की ओर, जैसे निकले सूर्य देव रथ पे बैठे करने की ओर. अपना ही अंश देखे आठे वे सेक रहे, खुद का प्रतिबिंब राजे हाथों में देख रहे. तेजस्वी मुखमंडल माथे पे शिवगंध डोले, घुंघराले बाल जैसे जटा में भुजंग खेले. विधि का विधान कहने हर भट्ट को बुला लाया, मंगल शनि बृहस्पति व ग्रह सारे लेके आया. एक एक ग्रह रखा कुंडली में कर विचार, हर भट्ट के मुख से निकली वाणी कुछ इस प्रकार. रौद्र रूप प्रलयकारी नीलकंठ जटाधारी, ऐसा रत्न उपजा है खुद मनुष्य के वेश में, जैसा कोई साध्य नहीं भूत या भविष्य में. मृत्यु से जिसको भय नहीं, मृत्यु से पहले शय नहीं, किंतु पुराणों की रुद्र जैसी आपदा है आन पड़ी. बालक की कुंडले में ग्रहों की है जंग छड़ी. यानी नियति के खेल से शिवनंदन अनजान था, दुनिया से दूर बाल शंभु नादान था. शूर था वो वीर था, अखंड था प्रचंड था, जिस मनुष्य की वीरता पे देवों को घमंड था. उसी वीर गौरव को कपट का ग्रहण लगा, अपनों से था धोखा उसको जो कि तव्य हम लगा. समझ आने तक कभी ना नियति ने वक्त दिया, असमंजस बालक से माँ का दूध छीन लिया. माना कि संघर्ष कभी किसी से टला नहीं, पर छीना दूध तब जब उसने माँ तक बोला नहीं. तब प्रांत की एक कुंबीन को माँ साहब ने याद किया. एक राजा का वंश किसी प्रजागण को सौंप दिया. यूं ही नहीं कहता कोई राष्ट्र की माता उन्हें तो राष्ट्र का सम्मान करना बखूबी आता उन्हें. धन्य माँ धाराऊ जिसने बच्चे को स्तनपान दिया, जो रानी वन से ना हुआ उस तख्त का सम्मान किया. तंत्र मंत्र आयुर्वेद कुछ न बचा कहीं शेष, सारे वेद किए पेश, असर न था कोई विशेष. बीमार पड़ी माँ का हाथ से फिसल रहा, मुरझ रहा था फूल जो अभी अभी खिल रहा. सफर की शुरुआत में ही सही माँ ने प्राण त्यागे, जल रहा था फूल उसमें, जल रही चिता जो आगे. तभी बढ़ रहे सूरज को किसी फुर्क की नजर लगी, पुरंदर के खातिर कई किलों पे मोहर लगी. राजे की जुबा पे फिर भी मिर्जा को संदेह था, जिस जुबा खातिर वीरों ने त्यागा अपना देह था. उसने अपने कैद में कोई नूर या अमानत रखा, 6 साल के संभाजी को बतौर जमानत रखा. आयु से वीरता का मोल कोई कैसे ही कर पाएगा, खुद राजे को यकीन था ये तो ना घबराएगा. बढ़ रही आयु के साथ समझदारी बढ़ रही, धार इस कटार को अब धीरे धीरे चढ़ रही. राजे के नाम फतवा कोई आगरा से आया था, सालगिरह के मौके पे तहजीब से बुलाया था. वो सालगिरह का न्योता था या था कोई छिपा फरेब, क्योंकि अंत में लिखा था कुछ आलमगीर औरंगजेब. हाँ, यही एक नाम सुन के कांपती हर सल्तनत, यही था जो नाम पहुंचा हिंदवी के दर तलक. हाँ, इसी ने तोड़े थे मंदिर कई शिखर, नादान था जो तोड़ रहा इसी खुदा का दूजा घर. पर आया शेर हिंद शिवा आया, साथ अपना छावा लाया. ईशा अल्लाह नूर देख, भगवे का सुरूर देख, दिल्ली की उस तख्त को चीरती हो नजर देख, सुरमे को जलाने वाली आंखों का कहर कुछ आलमगीर औरंगजेब. हाँ, यही एक नाम सुन के कांपती हर सल्तनत, यही था जो नाम पहुंचा हिंदवी के दर तलक. हाँ, इसी ने तोड़े थे मंदिर कई शिखर, नादान था जो तोड़ रहा इसी खुदा का दूजा घर. पर आया शेर हिंद शिवा आया, साथ अपना छावा लाया. ईशा अल्लाह नूर देख, भगवे का सुरूर देख, दिल्ली की उस तख्त को चीरती हो नजर देख, सुरमे को जलाने वाली आंखों का कहर देख. देख आंखें फाड़ देख पलके झाड़ देख, बादशाह के रास्ते का सबसे बड़ा पहाड़ देख. पर मौका परस्त बादशाह की अक्ल बड़ी कमाल चली, कटेगा शिवा पर झुकेगा नहीं, ये सोच के एक चाल चली. रिवाजे दरबार कहकर झुकने का एक हुक्म उठा, ललचारा शिकार देख बंदे शेर का सब्र छूटा. क्रोधित राजे तख्त दिल्ली को पीठ दिखाकर चल पड़े, संतप्त पिता को रोकने खातिर नन्हे शंभू दौड़ पड़े. बदतमीजी की सजा कहकर पिता पुत्र को कैद किया, आगे से ना हो सका तो पीठ में खंजर घोंप दिया. कैद हुए राजे बेशक, पर सोच तो उनकी आजाद हुई, और उनकी सोच को कैद करे वो जंजीर कहीं मौजूद नहीं. मुगल जादों का पहरा तोड़ परिंदे कब के उड़ गए, और सालगिरह का तोहफा कहकर कुछ पंख अपने छोड़ गए. निकल चुके थे कैद से, पर जान अभी ना छूटी थी.
खुद के इशारे सूरत आज औरंगजेब से रूठी थी। पकड़ लो जिंदा या मुर्दा, काफर बच के न जा पाए, सिर उड़ा तो खुद के ही घर खाली हाथ लौटाए। वैरागी का वेश पहन मथुरा में दोनों जा पहुंचे, बालकृष्ण को साथ लिए वसुदेव गोकुला पहुंचे। नन्हे शंभू की पीड़ा देख राजे ने मन में ठान लिया, आगे आता संकट उन्होंने पहले से ही जान लिया। दौड़ रहे वो नन्हे पैर मथुरा में ही रुक गए, आगे दौड़ते राजे मुड़ संभाजी को देख रहे। क्षत्रियों का शिरोमणि किसी ब्राह्मण के घर पल रहा, नियति ने रचे विपरीत दिशा में समय का पहिया चल रहा। व्याकुल हो रहे बाप ने और एक पत्थर दिल पे रख लिया, जीवित रखने वश बाल शंभू को मृत घोषित कर दिया। वो सब कुछ नियति कर रही, जो जो नियति से साध्य हुआ, मथुरा में जीवित संभाजी का राजगढ़ पे श्राद्ध हुआ। वरो रौद्र ही क्या जो मृत्यु से हर रोज न आके भिड़ जाए, रुद्र वही जिसे देख मृत्यु खुद पंछी भांति उड़ जाए। ब्राह्मण के घर पलते शंभू ब्राह्मण की बोली सीख रहे, शस्त्रधारी को शास्त्र सिखाते अचंभित ब्राह्मण देख रहे। भाषाओं में राज विराजित संस्कृत की दीक्षा शुरू हुई, भविष्य के एक राजकवि की मथुरा में शिक्षा शुरू हुई। लौटे शंभू मथुरा से घर, लौटे शंभू मथुरा से घर, वो शंभू अब नादान न थे, अच्छे बुरे के भेद को अब वो भली भांति से जान रहे। संघर्ष की उनकी माला का पाड़ाव पहला ढल चुका, तब तक युवराज चलो जैसे भी संभल चुका। शस्त्रों की और शास्त्रों की, रीति रिवाज वस्त्रों की, कटार ढाल अश्वचाल भाला तीर गदा विशाल, एक एक करके राजे अदब सारी सिखा रहे। हर एक चुनौती को आकर शंभू राजे दिखा रहे। देख दोनों को साथ तख्ते दिल्ली का परहा, भगवे का साम्राज्य अपनी बढ़ती सीमा ना परहा। ऐसे हो शिकारी तो शिकार लड़खड़ाएगा, देख साथ इन्हें हर एक रिपू डगमगाएगा। निस्संदेह शंभू तख्ते हिंद को चलाएगा, शेर का छावा है वो शेर ही कहलाएगा। उत्तर से आए गागा भट्ट ने सभी के दिल की बात कही, वो बात सुनते ही सबने माना, इससे बड़ी सौगात नहीं। सकल गुण मंडित श्रेया विराजित, राजा का दे दो छत्र हमें, दे दो एक सिंहासन हक का, जिसपे युगन तक नेत्र थमे। गो ब्राह्मण के राजा तुम, हरिजन हरिजन के राजा तुम, अंबर से लेके अवनी तक, अंबर से लेके धरनी तक, वायु से लेके अवनी तक, पूरब से लेके पश्चिम तक, उत्तर से लेके दक्षिण तक। हिंदू धर्म के शीर शिखर पर हमें आपका नाम चाहिए, साधु संतों की इस भूमि को पुरुषोत्तम श्री राम चाहिए। ढोल नगाड़े मंत्र जाप से रायगढ़ था गूंज रहा, अंबर में तपता सूरज वो था गर्व से आंखें मूंद रहा। विराज जिसपे हिंद भूपति उस सिंहासन के भाग खुले, छत्रपति को देख सदी के हर्ष विलासित शीश डोले। उसी एक सजे आसन पे खुद संभाजी विराजे थे, ओ शंभू अब न केवल शंभू युवराज संभाजी राजे थे। अदब भरी युवराज को एक छिपी नजर थी देख रही थी, अदब भरे युवराज को एक छिपी नजर थी देख रही, वही नजर जो बस नजरों से पुष्प मकुड़ी फेंक रही। देख रही थी ऐसे जैसे राधा देखे गिरधर को, जैसे देखे पार्वती मैया अपने ही शिव शंकर को। ए सुमाई की पवित्र आंखें शंभू राजे पे जकड़ गई, पति प्रेम की अमृत वर्षा वो नेत्रों से ही पकड़ तक, अंबर से लेके धरनी तक, वायु से लेके अवनी तक, पूरब से लेके पश्चिम तक, उत्तर से लेके दक्षिण तक। हिंदू धर्म के शीर शिखर पर हमें आपका नाम चाहिए, साधु संतों की इस भूमि को पुरुषोत्तम श्री राम चाहिए। ढोल नगाड़े मंत्र जाप से रायगढ़ था गूंज रहा, अंबर में तपता सूरज वो था गर्व से आंखें मूंद रहा। विराज जिसपे हिंद भूपति उस सिंहासन के भाग खुले, छत्रपति को देख सभी के हर्ष विलासित शीश डोले। उसी एक सजे आसन पे खुद संभाजी विराजे थे, ओ शंभू अब न केवल शंभू युवराज संभाजी राजे थे। अदब भरी युवराज को एक छिपी नजर थी देख रही थी, अदब भरे युवराज को एक छिपी नजर थी देख रही, वही नजर जो बस नजरों से पुष्प मकुड़ी फेंक रही। देख रही थी ऐसे जैसे राधा देखे गिरधर को, जैसे देखे पार्वती मैया अपने ही शिव शंकर को। ए सुमाई की पवित्र आंखें शंभू राजे पे जकड़ गई, पति प्रेम की अमृत वर्षा वो नेत्रों से ही पकड़ रही। श्रेया विराजित पुत्र देख दो भावुक आंखें बह रही, गर्भित हर्षित नयनों से ही जिजाऊ थी कुछ कह रही। किंतु युवराज बन चुके शंभू देख एक रूह थी जो जल रही, जले जैसे जंगल की आग हर एक जीव निगल रही। पुत्र प्रेम के अंधकारवश सौतेला शंभू दफन हुआ, महारानी सोयरा का आंचल शंभू खातिर कफन हुआ। रुद्र की दूजी अग्नि परीक्षा इसी मोड़ से शुरू हुई, शंभू गाथा के इस पन्ने से हुई कथा एक शुरू हुई। छत्रपति संभाजी महाराज की जय।